देखो भाई, बादल गरज रहे हैं बहुत तेज, और आंधी वगैरह लग रहा है आ रही है। ये देखिए सब लोग जा रहे हैं। ई रिक्शे के अंदर जो है वो तो बेचारे सेफ हैं, जो हम जैसे बाइक वाले हैं वो कैसे जा रहे हैं, भीगते हुए जा रहे हैं। मेरा कैमरा बस ना भीगे, बाकी तो कोई टेंशन नहीं। हम भीग जाए तो कोई उसकी कोई दिक्कत नहीं।